हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल SKSWM पर। मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ स्प्लेंडर में किट किट बारीक बारीक सी आवाज़ आना। तो हमने इसका ऑयल निकाल लिया, क्लच टोपे में से आवाज़ आ रही थी, तो इसको क्लच को हटाया जाएगा। इसमें देखा जाएगा क्या प्रॉब्लम है। तो इस टोपे को हटाने के बाद में हमने इसको खोल लिया, पूरे बोल्टों को अंदर हटा करके देखा तो इसके जो क्रेन का वेट होता है, वेट के ऊपर प्लेट आती है ये, इसके चारों बोल्ट वैसे के वैसे ही लूज पड़े हुए थे। किसी मिस्त्री ने इसमें क्लच प्लेट डाली तो इसका बोल्ट लूज ही छोड़ दिया। तो ये आवाज़ पूरे बेकार से आवाज़ कर रही थी, किट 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 की। ऐसा लग रहा था कि इंजन में कुछ चीज़ अड़ के चल रही हो। तो दोस्तों, पूरे बोल्ट वापस खोल के अंदर से भी चेक करेंगे इसका कि बेट का बोल्ट सही है या वो भी खुला हुआ है। इस बोल्ट को अपन खोल लेंगे पूरे को, और इसका अंदर का बेट का बोल्ट भी चेक करेंगे ताकि आगे जाके दिक्कत नहीं आए। और इसको बोल्ट को खोल के प्लेट को हटा के इसके अंदर से बोल्ट और चेक करेंगे। बोल्ट को अंदर बोल्ट देखा तो बिल्कुल ही ठीक है, बोल्ट तो लूज नहीं है, बिल्कुल टाइट निकला अंदर से, और तो कोई भी चीज़ दिक्कत नहीं है। इसी की आवाज़ आ रही थी, तो हमने इसको वापस कसा, पैकिंग फट चुकी है इसकी। और ये देखिए आपके क्लच टोपे में निशान कर दिए इन बोल्टों ने, बिल्कुल निशान हो चुका है इसमें। इसकी वजह से करता है आवाज़। अब ये नई पैकिंग लगा देंगे और इसके अंदर क्लच टोपा लगा देंगे वापस से। इस तरीके से अपनी प्रॉब्लम वही थी बस। अब आवाज़ बिल्कुल साइलेंट हो चुकी है, हो जाएगी बिल्कुल ही। तो दोस्तों, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें सर। बेल आइकन ज़रूर दबाएं दोस्तों, इससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाया करेगी आपको। इस तरह से हम पूरे बोल्ट लगा देंगे इसके।